स्टोरी टाइम एक खूबसूरत जंगल के गहरे हिस्से में एक प्यारा सा रीछ रहता था जिसका नाम ये बन्नू ऊ था बन्नू का जिस्म नर्म और भारी था और उसकी आंखों में एक मसूमियत थी जो दिलों को छू लेती थी वो जंगल के दरख्तों के दरमियान खुश था पुलों के रस में खेलता दरिया के किनारे सोता और दिन भर पृंदों की आवाज़ों में खुश रहता लेकिन एक दिन बन्नू ने जंगल के बाहर एक नया मंज़र देखा जो उसकी क्यूरियासिटी को बढ़ा गया शहर शहर की बुलंद इमारतें रंगीन रोशनियों और तेज़ रफ़्तार गाड़ियों की आवाज़ें बन्नू को बहुत मुतासिर करती थीं वो सोचने लगा क्या शहर में भी इतनी खुशी मिलेगी आखिरकार इसने फ़ैसला किया कि वो जंगल छोड़कर शहर जाएगा और वहां की दुनिया को देखेगा एक दिन बन्नू ने अपने पसंदीदा दरख्त के नीचे आराम किया फिर अपने दोस्तों से अलविदा कहा और शहर की तरफ़ रवाना हो गया शहर में पहुंचते ही बन्नू को हैरत का सामना हुआ वो जो कुछ भी देख रहा था वो इसके लिए नया था बुलंद इमारतें रंगीन लाइट्स और लोगों की भाग बन्नू ने शहर में आते ही अपने कदम रोक लिए वो बहुत परेशान था क्योंकि यहाँ का शोर सड़कों पर दौड़ती गाड़ियाँ और बुलंद आवाज़ें इसके लिए नया और अजीब थीं वो पहले पहल उन सब चीजों से डरा हुआ था मगर उसने हिम्मत ना हारी और आगे बढ़ा एक दिन बन्नू एक पार्क में आया जहां बच्चे खेल रहे थे और लोग आराम से बैठे थे वो बच्चों को देखकर हंसने लगा और एक दरख्त के नीचे बैठकर आराम करने लगा इसने सोचा यहां भी कुछ खूबसूरत चीजें हैं लेकिन जंगल की पुरसकून खामोशी का किया शहर के लोगों ने बन्नू को देखा और उससे दोस्ताना अंदाज में बात की एक बच्चा बन्नू के करीब आया और उसके साथ खेलने लगा बन्नू ने इसे गोद में अलिफ़ाट आलिफ और उसके साथ कुछ वक्त गुजारा लेकिन इसकी नज़र कभी कभी दूर जंगल की तरफ भी जाती आखिरकार बन्नू ने समझा कि शहर की दुनिया दिलचस्प थी मगर जंगल की पुरसकून और कुदरती ज़िंदगी का कोई मुकाबला नहीं था इसने फैसला किया कि वो अपने घर वापस जाएगा जहां इसकी आज़ादी सुकून और कुदरत की खूबसूरती थी शहर से वापस आते हुए बन्नू ने दिल में ये सोचा शहर में बहुत कुछ सीखा मगर जंगल की ज़िंदगी में सुकून और मोहब्बत है जो कहीं और नहीं मिल सकती और यूं बन्नू ने शहर की ज़िंदगी का तजर्बा किया मगर उसने जंगल के अमन व सुकून को अपनी हक़ीक़त समझा और दोबारा जंगल की गलियों में खुशी से रहने लगा